रही वीवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर ऑफिस के साथ होंगे, खुशबाश होंगे। वीवर्स, एक छोटी सी अपडेट आपके साथ शेयर करनी थी। तहसील गोजरा में जिन लोगों ने भी पटवारी भर्ती के लिए दरख्वास्तें जमा करवाई थी, तो यार उनकी टाइपिंग टेस्ट की तारीख का ऐलान कर दिया गया है। सो वीवर्स, आपके 2 दिन टेस्ट होंगे 28 और 29 तारीख को। सो मैं रोल नंबर के हिसाब से आपके बोल देता हूँ कि किन रोल नंबर्स का 28 तारीख को टेस्ट होगा। 1 था 40, इनका 9 बजे टेस्ट होगा 28 तारीख को। 41 था 80, 9:30 बजे। 81 था 120, 10 बजे टेस्ट होगा इनका। 121 था 160, इनका 10:30 बजे। 161 था 200, 11 बजे होगा 10:30 बजे। 201 था 240 वाले रोल नंबर्स का टेस्ट होगा 12 बजे। 241 था 280 वालों का टेस्ट होगा 12:30 बजे। 281 था 320 वालों का टेस्ट होगा। 1 बजे 321 था 360 वालों का टेस्ट होगा। 1:30 बजे 361 था 400 वालों का टेस्ट होगा। व्यूवर्स, 29 तारीख को अब किन लोगों का टेस्ट होगा? 401 से लेकर जिनके 440 तक रोल नंबर है उनका 9 बजे। 441 था 480 वालों का 9:30 बजे। 481 था 520 वालों का 10 बजे 10:30 बजे। 521 था 560, 11 बजे। 561 था 600 तक। 11 बजे 601 से लेकर 640 तक वालों का। 12 बजे 641 से लेकर 680 तक वालों का। 12:30 से ले 12:30 बजे 681 था 720 तक वालों का होगा। 1 बजे 721 था 760 वालों का होगा। और 1:30 बजे 761 से लेकर 800 वालों तक टेस्ट होगा। व्यूवर्स, कुछ इंस्ट्रक्शन नीचे लिखी हुई है, वो भी मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। वक्त की पाबंदी लाजमी होगी। असल शनाख्ती कार्ड के बगैर कमरा इम्तहान में दाखिल होने की इजाज़त नहीं होगी। ज़ाती कीबोर्ड की इजाज़त भी नहीं होगी। व्यूवर्स, ये नोट फरमा लें कि अपना कीबोर्ड आप साथ नहीं ले जा सकते। पीने वाली पानी की बोतल हमारा साथ ज़रूर लाएँ। व्यूवर्स, एक चीज़, आप पानी वाली बोतल आप लाजमी साथ लेके जाएँ ताकि यार आप पानी पी सके, यानी आप फ्रेश रह सके पानी पीकर। 5वां पॉइंट है, कोरोना वायरस के पेश नज़र मास्क पहनकर ज़रूर आएँ, यानी कि SOPs पर ज़रूर अमल किया जाएगा। किसी किस्म का TA यानी ट्रैवलिंग अलाउंस नहीं दिया जाएगा। अब मेरे चैनल पर नए हैं तो यार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको पटवारी जॉब से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट टाइम पर मिल सके। बाई को दीजिए इजाज़त। थैंक यू फॉर वॉचिंग। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।